नमस्कार दोस्तों, घरेलू नुस्खे इजी एंड इफ़ेक्टिव किचन रेमेडीज़ में आपका फिर स्वागत है। आज बात करेंगे हिचकियों की। जब हिचकी आती है तो सब कहते हैं कोई याद कर रहा है। हाँ, याद कर रहा है पानी, आपको पानी याद कर रहा है। पानी पिएं, हिचकी में आराम आएगा। दूसरा इलाज है, अदरक को अच्छे से धो करके छोटे छोटे टुकड़े कर लें और इन टुकड़ों को एक एक करके चूसें। अगर चूसने से आपको आराम नहीं आता है हिचकी में, तो अगला इलाज है 4 या 5 छोटी इलायची ले लें, जिनको छिलके के साथ ही कूट लें और पानी में बॉईल करें। जब पानी आधा रह जाए तो आंच बंद कर दें और ये गुनगुना पानी आप पिएं, इससे आपको आराम आएगा। अगला इलाज है कि जब आपको हिचकी आती है तो कानों में ऐसे उंगली दे करके हल्का हल्का प्रेस करना है, ज़ोर से नहीं। हल्का हल्का प्रेस करने से अंदर की नसें हल्की सी दबती हैं, जिससे हिचकी में आराम आता है। मौसम के फलों को, सब्जियों को, सलाद को अपनी डाइट का हिस्सा बना लें। अपना ख्याल करें, अपनों का ख्याल करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। नमस्कार।